Okay, that's very nice of you. Once again, good morning to every one of you. Let's go to the information of the lecture. This lecture is for July 7th, 2020, class 9th, subject English, and we are reading Beehives, lesson number 3. And what is lesson number 3, everyone? Let's see. Lesson number 3 is The Little Girl by Catherine Mansfield, lecture number 1. Now you see, children, this chapter we are going to start from today onwards, and this is the lecture number 1, The Little Girl, we are going to read by Catherine Mansfield. So you see, this is, we are going to see, you should be opened with your books. Don't raise hand, any one of you, koi bhi bachcha jo apna haath nahi uthayega, just lower it down, otherwise we are going to note down the names. Now I have understood that all of you are able to get the sound. That if anyone raise hand, we'll get the problem. Now let's go. Now you see the little girl, like children, we are going to read the text basically. What we are getting there, let's see the theme of the little girl. Dekho bachcho kya hota hai ki family ke andar chote chote bachche hote hain. You need to understand, you are in the 9th standard. That if the parents forbid them to do anything or scold them or child them, they feel angry. नाराज हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं कि मेरे parents जो हैं मुझे like नहीं करते. That my parents don't like me and they forbid me to do anything. कुछ भी करने से मना करते हैं. So बच्चों के दिल में जो है थोड़ी नफरत सी हो जाती है. लेकिन later on बच्चे जो हैं हर चीज को समझ जाते हैं. They understand everything and they regard the parents. और parents का जो है regard करना शुरू कर देते हैं. So what we need to see now the little girl, ये एक जो कहानी, जो story हम लोग read करने जा रहे हैं, एक छोटी बच्ची की कहानी है. So let's start. You got the theme. What we are going to read the next. Let's go to the next point before you read. See what is there. What author talks about us. ये author जो है हमारे से क्या बात करता है इस बात. चैप्टर रीड करने से पहले एक छोटा सा पॉइंट है. डू यू फील यू नो योर पेरेंट्स बेटर नाउ? क्या तुम ये महसूस करते हो कि तुम अपने पेरेंट्स को अच्छी तरह से अब जानते हो देन व्हेन यू वर मच यंगर, कि जब तुम जो है काफी छोटे थे. सो ऑथर जो है ये स्मॉल सा क्वेश्चन पुट कर रहे हैं, क्या तुम अपने पेरेंट्स को अब ज्यादा जानते हो या उस समय ज्यादा जानते थे. दिस पॉइंट इज आस्किंग, ऑथर इज आस्किंग यू अ क्वेश्चन, कब तुम जो है अपने पेरेंट्स को ज्यादा जानते हो. डू यू फील यू नो योर पेरेंट्स बेटर नाउ, अच्छे से अब जानते हो देन व्हेन यू वर मच यंगर, के जब तुम छोटे थे, यंग थे. परहैप्स यू नाउ अंडरस्टैंड द रीजंस फॉर सम ऑफ देयर एक्शंस दैट यूज्ड टू अपसेट यू अर्लियर. शायद हमारा ऑथर कहता है कि शायद आपको ये पता चले कि भाई जो पेरेंट्स जो थे तुम्हारे, जो एक्शंस तुम्हारे अगेंस्ट वो लेते थे, whether it was against or in favor, that was all your thinking, all your feeling about the things. Aur wo jo actions the aapko upset kar dete the, naraaz kar dete the, pehle ki baatein hai. So ye tumhe justify karna hai. This story about a little girl, aur ye story jo hum read karne ja rahe hain, choti ladki ki, whose feelings for her father change, jiski jo feeling thi apne father ke bare mein चेंज हो जाती है, बदल जाती है. फ्रॉम फियर टू अंडरस्टैंडिंग, पहले वो डरती थी अपने फादर से और फिर बाद में जो है वो उसको अंडरस्टैंड करने लगती है, अंडरस्टैंडिंग समझ जाती है. विल प्रोबेबली फाइंड एन एको इन एवरी होम. एको मीन्स यहाँ पर चिल्ड्रन, कि ये जो कहानी है, ये जो बात है, हर घर के अंदर होती है, हर परिवार के अंदर होती है. छोटे बच्चे जो है कुछ भी स्टेप उठाते हैं, पेरेंट्स एक्शन लेते हैं, देन दे गेट अपसेट एंड देन दे गो right. So let's start reading the chapter. To the little girl, he was a figure to be feared. A figure to be feared means hota hai a person to be feared, ke ek wo aadmi jisse ki bacche darte hain ya fir koi bhi darta hai. Figure, a person to be feared, ke jisse dara jata hai. Ki ladki ke liye He is the father of the little girl. वो छोटी लड़की का जो फादर है, हम उसकी बात कर रहे हैं.
वो जो फादर है उसका, वो जो एक ऐसा पर्सन है जिससे कि डरा जाता है. नेचुरली इट इज सैड, और ये लड़की भी बताती है, हमारा ऑथर कहता है, एंड अवॉइड इट. और एक ऐसा इंसान है जिसको कि अवॉइड किया जाता है. एवरी मॉर्निंग बिफोर गोइंग टू वर्क, हर सुबह घर जाने से पहले, ही केम इन टू हर रूम, वो मेरे घर में आती. वो बताती है कि हर रोज ऑफिस जाने से पहले, काम पे जाने से पहले, वो मेरे रूम में आते एंड गेव हर अ कैजुअल किस. और ऑथर कहता है कि उसे जो है वो एक कैजुअल किस करते, कैजुअल किस लाइक डॉटर फादर की किस होती है, एंड टू व्हिच शी रिस्पोंडेड विद गुड बाय. और जिसके रिस्पोंड में वो जो है लिटिल गर्ल क्या करती, गुड बाय बोलती, फादर गुड बाय फादर. And oh, there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road. Oh, there was a glad sense. Glad sense means बड़ी खुशी होती है उसको ये जान करके कि भाई उसको बड़ी राहत मिली है. Glad sense of relief, बिल्कुल राहत मिली. When she heard the noise, जब उसको noise सुनाई दी, carriage means होता है bullock cart आप बोल सकते हो, हॉर्स कार्ट आप बोल सकते हो पुराने समय के अंदर, जिन पर बैठ करके वो जो है काम पर जाते थे. ग्रोइंग फेंटर एंड फेंटर, फेंटर एंड फेंटर को अंडरलाइन करेंगे, मींस रिड्यूस्ड या फिर लेसर, मींस कम होती चली जाती है उसकी साउंड. डाउन द लॉन्ग रोड, काफी लंबे रोड पर जो है धीरे धीरे उसकी आवाज जो है कम होती चली जाती है, जिस कैरेज जिस कन्वेंस के अंदर जो है वो घर से बैठ करके वर्क के लिए जाती है. In the evening, और शाम को वो बताती है, when he came home, she stood near the staircase. और जब भी वो काम से घर वापस आते, वो जो little girl है, staircase, सीढ़ियों के पास जो खड़ी रहती, and heard his loud voice, और उसकी जो बड़ी ऊंची आवाज सुनती है, loud voice होती है, in the hall, कमरे में, hall में जो घर में उनका hall था, वहाँ पर उसकी पूरी आवाज सुनाई देती है. Bring my tea into the drawing room. मेरे लिए चाय लेके आओ drawing room के अंदर. Hasn't the paper come yet? क्या अभी तक paper नहीं आया है? Mother, go and see if my papers out there. Please वहाँ जाइए और check करके आइए कि मेरे papers आ चुके होंगे, वहाँ बाहर रखे होंगे. And bring me my slippers, और मेरे slippers लेकर के आइए. Whenever he comes back from the office, from the work, he shouts like this in the hall. और वो जो little girl थी staircase के पास ही खड़ी रहती है, वहाँ पर बैठी खड़ी रहती है. Now we see the next, Cassia. Cassia is the name of the little girl. Now we got. So the next we'll call her Cassia. Mother would call her. Mother जो थी Cassia की, वो उसको बुलाती है. If you are a good girl, कि अगर तुम अच्छी बच्ची हो, you can come down, नीचे आओ, and take off father's boots, और पापा के जूते जो है निकाल दो. Now you see what sort of work she was doing for him. के पापा के लिए वो क्या करती थी, उसके शूज को उतारती थी. Slowly the girl would slip down. धीरे-धीरे जो है वो नीचे आती. Down the stairs, सीढ़ियों से. More slowly, बिल्कुल धीरे-धीरे. Slip down means होता है come down quietly, चुपचाप, and unwillingly. Unwillingly means बच्चों ने चाहते हुए, इच्छा नहीं थी उसकी नीचे आने की, but वो आती है. Slowly the girl will slip down the stairs. और सीढ़ियों से नीचे आती है धीरे धीरे. Still across the hall, hall के उस पार वो होती है, and push open the drawing room door. और push करती है drawing room की door. By that time he had his spectacles on. और उस समय तक वो क्या करता है, अपने spectacles के through, spectacles on, and looked at her over them. और वो उसकी तरफ देखता है उनके में से होते हुए, in a way that was terrifying, बड़ा डरावना होता है, to the little girl, उस little girl के लिए. Well, Cassia, hurry up and pull off these boots. और वो Cassia को कहता है, little girl को, कि Cassia तुम एक काम करो, जल्दी करो, hurry up and pull off these boots, जूतों को निकालो, and take them outside, और उनको बाहर रख के आओ. Have you been a good girl today? क्या तुम एक अच्छी लड़की बनी रही आज? क्या तुम एक अच्छी लड़की थी आज? क्या तुम्हें अच्छा ट्रीट किया आज? ये जो फादर है वो क्वेश्चन करता है Cassia से, और Cassia क्या बोलती है, I don't know.
मीन्स यहाँ पर क्या है, शी स्टैमर्स बिफोर हर फादर, अपने फादर के सामने जो है वो क्या करती है, हकलाती है, स्टैमर करती है. स्टैमर करना मीन्स होता है हकलाना बोलते हुए. You don't know. Again, you see. तुम्हें नहीं पता. If you stutter like that, stutter means I told you to stammer. Stammer means हकलाना, बोलते हुए. If you stutter like that, कि तुम इस तरह से अगर stutter करोगी, scatter करोगी, हकलाओगी, mother will have to take you to the doctor. के मम्मा को जो है तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर के जाना पड़ेगा अगर तुम इसी तरह से अकलाओगी, स्टटर करोगी. She never stuttered with other people. लेकिन जब वो किसी दूसरे के साथ बात करती है, जब वो दूसरों से बातें करती है, तब वो इस तरह से नहीं स्टटर करती है, स्टैमर करती है, हकलाती नहीं है. She does this only with the father because that is a figure to be feared. Had quite given it up. Now you see. और वो जो है, she never stuttered with other people, के नहीं दूसरे लोगों के साथ वो हकलाती है बातें करते हुए. Had quite given it up, और छोड़ चुकी है वो. Given it up means stopped doing it. ये सारा जो stuttering है, जब वो दूसरों से बातें करती है, छोड़ चुकी है. ये ऐसा नहीं होता है उसके साथ. But only with father, लेकिन केवल father के साथ जो है उसके साथ ऐसा होता है. Because then She was trying so hard to say the words properly. और वो जो है अब क्या कर रही है, she was trying so hard to say the words properly. बड़ी कोशिश कर रही है वो. She is trying her level best to speak properly before her father. कि भाई वो words को अच्छे से pronounce कर सके, बोल सके. बड़ी कोशिश कर रही है. What's the matter? क्या मतलब, what are you looking so wretched about? तुम जो wretched means होता unhappy, कि तुम जो है इतनी unhappy कैसे दिख रही हो. what are you looking so wretched about? किस तरह से तुम जो इस तरह से unhappy दिख रही हो. I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. Now the father is talking to the mother about the child, about the girl. कैसिया के बारे में बातें कर रहा है कि आपको ये सिखाना चाहिए था, कि मेरी इच्छा थी, मैं चाहता था, आई विश, कि तुम्हें जो है उसे इस तरह से सिखाना चाहिए था. नॉट टू अपीयर ऑन द ब्रिंक ऑफ सुसाइड. ऑन द ब्रिंक ऑफ सुसाइड मींस अबाउट टू कमिट अ सुसाइड, कि कोई जो है मरने वाला है. उसकी जो आउटवर्ड अपीयरेंस होती थी कैजिया की, वो डरी हुई, सहमी हुई सी रहती थी. सो फादर कहता है कि मैं चाहता था कि आप इसको ये सिखाएं कि भी उसको ऐसे नहीं रहना है कि वो अभी मरने वाली है, सुसाइड करने वाली है. Here Kasia carry my teacup back to the table carefully. और काजिया जो है फिर teacup लेकर के आती है carefully, बड़े सावधान तरीके से, और वहाँ टेबल पर रख देती है. He was so big. और meanwhile जब काजिया अपने फादर को देखती है, उसके बारे में क्या बताती है, कि वो बड़ा, बहुत बड़ा है. He was so big. His hands and his neck. उसके हाथ और उसकी neck जो गर्दन है वो बहुत लंबी है, बहुत बड़ी है. Especially his mouth, or especially वो कहती है कि उसका मुंह जो है, when he yawned means होता है जम्हाई लेना, right? जब वो जम्हाई लेता है तो ऐसा लगता है कि वो बड़ा, बहुत बड़ा है. Thinking, सोचती है about him, उसके बारे में, alone was like thinking about a giant. और जब वो अपने फादर के बारे में सोचती है, इतना बड़ा है, इतनी जम्हाई लेता है, ऐसा है, so वो क्या सोचती है, ये तो एक जाइंट की तरह है. जाइंट मींस राक्षस, दानव की तरह है. ये सारी बातें जो वो अपने फादर के बारे में सोचती है, ये सारी बातें उसके दिमाग में चलती है. She thinks about her father. Now let's go to next children. On Sunday afternoon, और दोपहर की बात है संडे की, grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. और संडे आफ्टरनून को जो है ग्रैंडमदर काजिया को नीचे भेज देती है अपने मदर फादर पेरेंट्स के साथ अच्छी बातें करने के लिए. बट द लिटिल गर्ल ऑलवेज फाउंड मदर रीडिंग. और जब भी लिटिल गर्ल हमेशा नीचे जाती है संडे को, तो उसको क्या मिलता है कि उसकी मदर जो है वहां पर क्या कर रही है, न्यूज़पेपर या मैगजीन रीड कर रही है. एंड फादर स्ट्रेच्ड आउट ऑन द सोफा. स्ट्रेच्ड आउट मींस
कि फादर जो है सोफे के ऊपर लेटे हुए हैं, आराम कर रहे हैं, स्ट्रेच्ड आउट ऑन द सोफा, हिज हैंडकरचीफ ऑन हिज फेस. हैंडकरचीफ मींस रुमाल उनके चेहरे पर है. नाउ यू कैन सी द पिक्चर चिल्ड्रन, जो एक्चुअल पिक्चर हमारी इस पेज के ऊपर है, ये सेम जो वो एक्सप्लेन कर रही है, फेस पर है. हिज फीट ऑन वन ऑफ द बेस्ट क्यूशंस, मींस जो पिल्लो है वहां पर क्यूशन जो है उसके ऊपर रखे हुए हैं. स्लीपिंग साउंडली मींस बड़े आराम से सो रहे हैं. एंड स्नोरिंग, और स्नोरिंग मींस खराटे मारना, और वो जो है खराटे मार रहे हैं सोते हुए आराम से. नाउ यू सी दिस वाज ऑल द डिपिक्शन एक्सप्लेनेशन ऑफ द मदर एंड फादर इन द संडे आफ्टरनून. नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट. शी सैट ऑन अ स्टूल, और वो जो है वहां पर जाकर के स्टूल के ऊपर बैठ जाती है. ग्रेवली वॉच्ड हिम अंटिल ही वॉक्ड. ग्रेवली मींस बड़े दयनीय तरीके से उनकी तरफ देखती रहती है जब तक कि वो उठ नहीं जाते हैं. अंटिल ही वॉक्ड, जब तक कि वो जो है उठ नहीं जाता है, जाग नहीं जाता है. एंड स्ट्रेच्ड, और खड़ा होकर के, स्ट्रेच मींस अंगड़ाई लेना, अंगड़ाई लेता है यहाँ पर. एंड आस्क्ड द टाइम, और समय पूछता है उठ करके. Then looked at her, और फिर उसकी तरफ देखता है, किसकी तरफ, काजिया की तरफ. फिर जो है फादर काजिया की तरफ देखता है कि काजिया जो है क्या कर रही है, what is she doing, what is काजिया doing now. तो उसको जब उसकी तरफ देखता है सो क्या कहता है, don't stare so, stare means घूरना, काजिया मेरी तरफ मत घूर के देखो, you look like a little brown owl. Now father is comparing this little girl Kasia to the लिटल ब्राउन आउल, उल्लू के साथ जो उसको वो ब्राउन उल्लू के साथ कंपेयर करता है. देखो बच्चों क्या होता है, यू विल गेट द ऑब्जेक्टिव टेस्ट बेस्ड ऑन दिस चैप्टर्स. सो इन द ऑब्जेक्टिव टेस्ट यू विल गेट दी स्मॉल क्वेश्चंस कि भाई फादर जो है किस तरह से एड्रेस करता है काजिया को, क्या बोलता है, लिटल ब्राउन आउल, छोटा ब्राउन आउल बोलता है काजिया को. See the next one day, एक दिन क्या होता है, when she was kept indoors with a cold. Cold means जब उसको ठंड लग गई थी, वो स्कूल नहीं गई, वो घर पर ही थी. Indoor means यहाँ पर घर पर ही रहना पड़ा उसको. Her grandmother told her that, उसकी grandmother ने उससे कहा कि father's birthday was next week, कि जो father का birthday है that's approaching soon, next week, जल्दी आ रहा है. And suggested, और उसको सुझाव दिया, she should make him a pin cushion, और उसे जो है handmade cushion जो है बनाना चाहिए, pin cushion जो है prepare करना चाहिए for a gift out of a beautiful piece of yellow silk, और उसको जो है बड़े सुंदर तरीके से जो है design करना चाहिए yellow silk की cloth के साथ, beautiful piece of कपड़े के साथ, yellow silk, yellow उसका color हो और silk उसका कपड़ा हो, उसके साथ उसको उसे बुनना चाहिए, प्रिपेयर करना चाहिए फादर के लिए फॉर द बर्थडे प्रेजेंट, बर्थडे गिफ्ट. नाउ यू सी हर ग्रैंड मदर सजेस्टेड हर दैट शी शुड टेक केयर ऑफ दिस, कि वो जो है ऐसा बिग कुशन बनाए अपने फादर के लिए, सो दैट शी कैन प्लीज, शी कैन मेक हैप्पी, और शी कैन कन्विंस फादर टूवर्ड्स हर, उसकी तरफ उसको जो है वो कन्विंस कर पाए. Now you see the next fifth point, children. Laboriously with a double cotton, the little girl staged three sides. Laboriously means with a lot of effort or difficulty. मेहनत के साथ जो है वो मेहनत करती है, उसके साथ जो है वो कुशन की जो है तीन साइड्स को, थ्री साइड्स को जो है वो क्या कर देती है, स्टिच कर देती है, सील देती है. The grandmother was out in the garden. और meanwhile क्या हुआ कि जो grandmother थी वो बाहर गार्डन में गई हुई थी, आउट इन द गार्डन. एंड शी वंडर्ड इनटू मदर्स बेडरूम, और वो जो है वंडर्ड इनटू मींस बाय चांस चली जाती है मदर के बेडरूम के अंदर, जहां पर उसकी मदर का बेडरूम था, टू लुक फॉर स्क्रैप. स्क्रैप मींस यूजलेस थिंग्स, जो चीजें यूजलेस हैं उनके बारे में वो ढूंढ रही थी, उनको ढूंढ रही थी. ऑन द बेड टेबल, बेड के साथ जो टेबल थी, शी डिस्कवर्ड अ ग्रेट मेनी शीट्स ऑफ फाइन पेपर, अच्छे अच्छे पेपर्स, जो बिन साफ सुथरे पेपर थे, फाइन मींस वो कहती है कि जो फाइन पेपर्स थे उनको वो पाती है वहां पर,
इकट्ठा करती है, गैदर्ड देम अप एंड टोर देम इनटू टाइनी पीसेस, और उनको जो है छोटे छोटे पीसेस के अंदर क्या कर देती है, वो फाड़ देती है। जो शीट्स जो पेपर्स उसको वहां पर मिलते हैं उनको जो है वो क्या करती है, फाड़ देती है, उखाड़ देती है इनटू टाइनी पीसेस एंड स्टफ्ड हर केस। स्टफ्ड मींस होता है चिल्ड्रन, उसको जो है वो उसके अंदर भर देती है जो केस क्वेश्चन उसने तैयार किया है। देन स्यूड अप द फोर्थ साइड, और जो फोर्थ साइड पेंडिंग थी उसको वो क्या करती है, सिल देती है, स्यू कर देती है, स्यू सिल देती है। नाउ यू सी दैट नाइट देयर वॉज अ ह्यू एंड क्राई इन द हाउस, ह्यू एंड क्राई। नाउ सी चिल्ड्रन That night, उस रात क्या हुआ, यू एंड क्राई एंग्री प्रोटेस्ट। एंग्री प्रोटेस्ट मीन्स हा हुल्ला होना, बहुत ज्यादा शोर होना, घर पर जो है बहुत ही ज्यादा शोर हुआ उस रात। क्या हुआ, फादर्स ग्रेट स्पीच फॉर द पोर्ट अथॉरिटी हैड बीन लॉस्ट। फादर ने जो है अपनी एक स्पीच तैयार की थी बड़ी अच्छी, जो स्पीच जो थी वो पोर्ट अथॉरिटीज के लिए थी, बहुत अच्छी स्पीच थी, हैड बीन लॉस्ट गुम हो चुकी थी। रूम्स वर सर्च्ड, कमरों को जो है सर्च आउट किया गया, ढूंढा गया। सर्वेंट्स वर क्वेश्चंस, और सर्वेंट्स जो थे उनको क्वेश्चंस किए गए, उनसे बातें की गई। फाइनली मदर केम इनटू काजिया रूम, और फाइनली क्या होता है कि मदर जो है काजिया के रूम में आती है, उसके कमरे में आती है। काजिया, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. मुझे ऐसा लगता है कि तुमने कुछ ऐसे papers नहीं देखे हैं जो घर के room की table पर रखे हुए थे। Oh yes. और जैसे ही mother question पूछती है, Kasia एकदम से reply करती है, instantly Kasia replies, Oh yes. She said. वो क्या कहती है? I tore them up for many my surprise. और मैंने जो है उन सब papers को क्या कर दिया है? फाड़ दिया है, उखाड़ दिया है, सरप्राइज के लिए, अपना सरप्राइज प्रिपेयर करने के लिए। व्हाट, स्क्रीम्ड मदर। मदर एकदम से चिल्लाती है, ये तुमने क्या कर दिया? कम स्ट्रेट डाउन टू द डाइनिंग रूम दिस इंस्टेंट, जल्दी से नीचे आ जाओ, जल्दी से, कम स्ट्रेट डाउन, जल्दी से नीचे आओ, बिल्कुल एकदम से। शी शाउट्स, शी टॉक्स, चिल्लाती है, एकदम से बोलती है कि भाई नीचे आ जाओ आप, कम डाउन, और उसको बुलाती है। एंड शी वॉज ड्रैग्ड डाउन, और उसको नीचे घसीटा जाता है, घसीट करके उसको नीचे लाया जाता है, टू वेयर फादर वॉज पेसिंग टू एंड फ्रो, जहां पर फादर जो है आगे पीछे बढ़ रहे थे, आगे पीछे जा रहे थे। वेयर फादर वॉज गोइंग फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, आगे पीछे, टू एंड फ्रो, हैंड्स बिहाइंड हिज नेक, हाथ उसने पीछे किए हुए। वेल ही सेड शार्पली, बड़े तेजी से बोलता है, मदर एक्सप्लेन्ड, मदर ने एक्सप्लेन किया, ही स्टॉप्ड एंड स्टेयर्ड एट द चाइल्ड, वो रुकता है एकदम से और उस बच्चे की तरफ जो काजिया थी उसकी तरफ घूर करके देखता है एकदम से। डिड यू डू दैट, क्या तुमने किया है? नो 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 नो, शी व्हिस्पर्ड, वो डरते हुए मना करती है। मदर, गो अप टू हर रूम एंड फेच डाउन द डैम थिंग, अब वो अपनी मदर को बोलता है कि आप इसके कमरे में जाइए और वो चीज लेकर के आइए जो इसने प्रिपेयर किया है। सी दैट द चाइल्ड पुट टू बेड दिस इंस्टेंट, और चाइल्ड को जो बेड पर लेकर के जाइए, उसको कमरे में लेकर के जाइए, दिस इंस्टेंट मींस इसी समय, अभी जो है इसे नीचे लेकर के जाइए, इसके कमरे में लेकर के जाइए। नाउ यू सी द चिल्ड्रन, दैट्स इनफ फॉर टुडेज लेक्चर, वी हैव डन दिस, दैट्स इनफ फॉर दिस टुडेज लेक्चर चिल्ड्रन। नाउ आई जस्ट अनम्यूट यू पीपल, एनी वन ऑफ यू वॉन्ट टू आस्क एनी क्वेश्चन?